मम्मा की हेल्प करूंगा और मैं आपको दिखाऊंगा कि अंडा कैसे तोड़ते हैं। सबसे पहले हमने एक अंडा लिया, फिर एक छुरी ली, स्पून नमक और 1 टेबलस्पून लाल मिर्च। टेबलस्पून बस ऐसे डाल दो ना इसके अंदर। अब हमने इसको 1 से 2 मिनट के लिए ऐसे मिक्स करना। अब मैंने चूल्हा जला लिया, मैं इसके ऊपर ऑयल डालूंगा। ये भी पक गया। पर मैंने इसको लंबा करना। क्या? किसको लंबा? अंडे को लंबा करना। कर लो। कैसे लंबा करना? मैं आपको दिखाती हूँ इसको लंबा कैसे करना है। चलो बस करो, तुम तो उसकी शेप ही खराब करी जा रही। गाइस तो आप करके भी देखना, आपको बहुत मजा आएगा। इस वीडियो को आगे बढ़ने से पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। अगर आपने वो सब्सक्राइब का बटन रेड करके ग्रे नहीं किया तो उसको कर दें। मम्मा की हेल्प से अंडा भी बना सकते हैं और खा भी सकते हैं। इंशाल्लाह आपकी अंडा बहुत टेस्टी बनेगा। मैं आपको मिलता हूँ अंडा पार्ट 2 में। बाय बाय।